फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम आपको दिखाते हैं सिलाई मशीन जो जिन महिलाओं की जाम चलती है तो किस वजह से चलती है, तो उसके बारे में आपको आज हम अपनी मशीन से बताते हैं कि इसकी सफाई किस तरीके से करते हैं जो हमारी मशीन जाम चल रही। तो जिसके लिए हमें सिर्फ 4 चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले हम अपनी मशीन के अंदर से ये बॉबिन निकाल लेंगे और ये हमें बड़ा पेचकस चाहिए एक छोटा पेचकस चाहिए और मशीन वाला तेल चाहिए। जिसके लिए हम साफ़ सफाई करेंगे वो एक साफ़ कपड़ा चाहिए। तो चलिए हम सबसे पहले आपको बाहर के पार्टों की जो है सफाई करके दिखाते हैं कि जो हमारे धूल गर्दे की वजह से कितने गंदे हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे आगे का पार्ट जो हमारे आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले इस पार्ट को खोलेंगे आगे के, जहाँ पे हमें बड़े पेचकस की ही ज़रूरत होगी। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे बड़ा पेचकस और बोल्ट जो लगा हुआ है वो बड़ा ही है। तो हमें इस तरीके से देखते हैं ये खुल चुका है हमारा, और हम आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें देखिए कितनी गंदगी लगी हुई है। इसकी वजह से हमारी जो मशीन है वो बहुत अटक के चलती है और सिलाई भी बहुत कम करती है। तो हमें एक साफ़ कपड़े से इसको साफ़ कर लेना होगा। पहले हम अपनी उंगली के सहायता से जितनी भी गंदगी है उसको बाहर के पार्ट को साफ़ कर लेंगे। उसके बाद में हम पेचकस की मदद से अंदर के जो भी पुर्जे हैं उसको हम पेचकस की मदद से ही साफ़ करेंगे, क्योंकि हमारी उंगली इतनी लंबी भी नहीं है जो अंदर तक जा सके और ना ही तो पतली है। तो जिसकी वजह देखिए कितना कचरा निकल रहा है, और हम कपड़े को पलट के ही साफ़ करेंगे जिससे हमारी जो भी अंदर की धूल गर्दा है वो सारी बाहर निकल जाए। तो इसके बाद में हम यहाँ पे सारे पुर्जों में ही ऑयल भी करेंगे। तो ये देखिए कितनी, आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी गंदगी इसमें से निकल रही है मशीन से। इस तरीके से हम सारे पार्ट को साफ़ करें और थोड़ा मशीन को घुमा के भी साफ़ करेंगे, जिससे जो भी हमारी गंदगी है मशीन में वो सारी निकल जाए। तो इसके बाद में देखिए हम ये बाहर वाले पार्ट को भी साफ़ कर लेंगे। उसके बाद में हम इसमें जितने भी इसमें जॉइंट हैं तो वहाँ पे हम सारे जॉइंटों में थोड़ा हल्का सा ऑयल करेंगे। तो ऑयल करने के बाद में हम थोड़ा सा ही डालें जिससे ज़्यादा ना ऑयल हो, वरना हम जब सिलाई करेंगे तो उसके बाद में जो हम कपड़े सिलेंगे तो उसमें ऑयल बाहर निकल के आएगा। तो इस तरीके से हम मशीन को चलाकर भी देख लेंगे जिससे हमारे सारे पुर्जों में तेल चला जाए। तो इस तरीके से देखिए हम छोटे भी जहाँ पे पुर्जे हैं, बोल्ट वगैरह लगे हुए हैं, जॉइंट हैं, उनमें हम सब में डालेंगे तेल। तो चलिए देखते हैं हमारी ये मशीन अब आगे का पार्ट जो भी था वो हमारा साफ़ हो चुका है। तो हम उसको जिस तरीके से हमने निकाला था हम उस तरीके से ही इसको बंद कर देंगे। तो हमें पेचकस की सहायता से बंद करना होगा। तो ये देखिए हमने बंद कर दिया है इसको। अब चलिए हम आपको घुमाकर मशीन अपनी दिखाते हैं। जो बाहर की और भी कुछ पुर्जे लगे हुए हैं तो इसको हम पेचकस की सहायता से ही निकाल लेंगे, और इसको भी हम उंगली की सहायता से ही साफ़ करेंगे। और साफ़ करने के बाद में हम अच्छे तरीके से, तो ये तो हाथ से ही खुल जाएगा ये वाला पार्ट, पेचकस की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इसमें। और ये देखिए इसमें भी कितनी धूल गर्दा जम चुकी हुई है। काफ़ी दिनों से मैंने इसको चलाया नहीं है, लगभग 2-3 महीने हो चुके हैं। तो जिसकी वजह से मेरी मशीन बहुत ही गंदी हो चुकी है। तो यहाँ पे हम कपड़े की सहायता से ही इसको हम साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद में अगर हम बाहर का भी भाग है वो भी साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से हम पेचकस की सहायता से ज़्यादा तक हम इसको साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि पेचकस हमारा अंदर तक जा सकता है, हमारी उंगली अंदर तक नहीं जा सकती। तो ये देखिए हमारा बाहर का पार्ट भी साफ़ हो चुका है। तो यहाँ पे भी हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसके अंदर भी हम डालेंगे। डालने के बाद में जो भी हमारे पॉइंट यानी कि पॉइंट बने हुए हैं, पुर्जे भी हैं, उनको जॉइंटों को भी हमें, तो ये देखिए हमने सारी जगह पे तेल डाल दिया है। अब हम इसको चला भी लेंगे जिससे हमारे पिछले भाग में भी अच्छी तरीके से तेल चला जाए। अब हम इसको अपने हाथ की ही मदद से इसको हम टाइट कर देंगे और इसको भी हम ऐसे ही बंद कर देंगे जिस तरीके से हमने इसको खोला था।
तो ये देखिए हमें इसमें पेचकस की ज़रूरत ना ही तो छोटे की और ना ही तो बड़े की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम आपको दिखाते हैं जो यहाँ पे हम हाथ से चलाते हैं, जो हमारे हाथ का हत्था लगा हुआ है मशीन चलाने के लिए। तो यहाँ पे भी हम जो इसकी पार्ट है तो इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। और यहाँ पे भी एक बोल्ट टाइप का लगा हुआ है, स्प्रिंग टाइप की लगी हुई है, इसमें भी हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद में हम इसको भी चलाने। तो ये देखिए हम यहाँ पे पेचकस की मदद से हम इसको साफ़ करेंगे। उसके बाद में हल्का सा यहाँ पे तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद में इसको भी हम थोड़ा सा घुमा देंगे। घुमाने के बाद में देखते हैं, देखिए मशीन हमारी घूम रही है अच्छी तरीके से। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं जो हमारे मेन पुर्जे हैं, तो जिससे हमारी मशीन चलती है। तो वो हमारे ये यहाँ नीचे का पार्ट है। तो नीचे के पार्ट के लिए हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए 2 बोल्ट लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हम इनको ही खोलेंगे और इसमें से ही हम आपको हो सकता है आपके ये जो 2 बोल्ट लगे हों टाइट लगे हों, तो आप इसको थोड़ी आसानी से ही खोलें। और मेरे तो थोड़े से ढीले थे तो मैंने तो खोल लिया है। और खोलने के बाद में हम आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर के जितने भी गंदगी जमी हुई होगी, इसकी वजह से ही हमारी मशीन जाम चलती है। तो चलिए हम आपको देखिए, ये हमारे दोनों बोल्ट खुल चुके हैं और ये हमारा मेन पुर्जा जो है वो निकल कर बाहर आ चुका है। ये देखिए हमारी पत्तियाँ लगी हुई हैं सारी, और ये भी देखिए कितना धागा फंसा हुआ है यहाँ पे, और ये देखिए कितना कचरा आपको दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आपको खोल कर दिखाते हैं कि ये जो बड़ा वाला बोल्ट लगा हुआ है, तो हम इसको बड़े वाले पेचकस से ही खोलेंगे। और खोलने के बाद में हम आपको जितने भी इसमें से पुर्जे निकलते हैं, पत्तियां निकलेंगी, उसको हम किस तरीके से आपको साफ़ करनी है, इस चीज़ का आप ध्यान दें। और इससे ही हमारी मशीन ज़्यादा तक टाइट चलती है और जाम भी हो जाती है। तो ये देखिए हम जितने भी पुर्जे निकल रहे हैं, हम सारे पुर्जे एक साइड में रखते जा रहे हैं। ये देखिए जिसमें हमारी बॉबिन फंसती है तो वो वाला भी पुर्जा है। अब यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं जो हमारी ऊपर की पत्ती लगी हुई है, हम इसको भी छोटे पेचकस से खोलेंगे। अगर आपके पास छोटा पेचकस नहीं है तो मेरे जो अभी पत्तियाँ निकाली थी उसमें से ही एक पत्ती इसमें काम कर जाती है। तो हम आपको दिखाएंगे इस तरीके से हम इसको खोल लेंगे। और खोलने के बाद में देखिए इसमें कितनी सारी गंदगी निकलती है, हम आपको दिखाएंगे अभी। तो ये देखिए पत्ती कितनी गंदी है। अगर आप पत्ती नहीं भी खोलना चाहें लेकिन पत्ती खोल लेंगे तो अच्छा रहेगा ना, आपकी अच्छी तरीके से नीचे के पार्ट की सफाई हो जाएगी। तो हम कपड़े से साफ़ कर देंगे इसको अच्छी तरीके से। और ये देखिए हम इसको साफ़ कर देंगे। ये देखिए आपको गंदगी दिखाई दे रही होगी, कितनी सी गंदगी इसमें लगी हुई है। तो ये जो हमारे अंदर का पार्ट है जहाँ पे हम बॉबिन फंसाते हैं, यहाँ पे हमें कुछ अच्छी तरीके से साफ़ करना होगा, क्योंकि अगर यहाँ पे हम सफाई कर देंगे तो हमारा जो धागा है वो कभी नहीं फंसेगा। तो हम यहाँ पे कोई भी नुकीली चीज़ से लेकर हम इसको साफ़ करते हैं। साइड में जो किनारी धारी बनी हुई हैं इसमें बहुत सा कचरा जम जाता है। हमने आपको थोड़ा सा ही दिखाया क्योंकि मेरी मशीन काफ़ी दिन से चली नहीं थी, तो उसमें बहुत सा कचरा फंसा हुआ था। तो ये देखिए हमारी मशीन अब अच्छी तरीके से हम इसको साफ़ कर रहे हैं आज। तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा कि कितना कचरा इसमें जमा हुआ था। तो यहाँ पे भी हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसके बाद में डालने के बाद में यहाँ पे हम अच्छी तरीके से अब यहाँ पे हम जो भी हमने सबसे पहले पत्ती निकाली थी इसको हम उस तरीके से ही बैठा देंगे जिस तरीके से हमने इसको खोला था। जिस पत्ती की मदद से खोला था हम उस पत्ती की मदद से इसको हम बिठा दिए। अब यहाँ पे हमारी सेकंड पत्ती है, इसको भी हम अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और ये वाला भी पत्ती हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो ये हमारे सारे पुर्जे साफ़ हो चुके हैं। तो ये देखिए हम इसमें बॉबिन फंसाते हैं, इसको भी हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि अगर बॉबिन में कुछ भी गंदगी रह जाएगी बॉबिन वाले पुर्जे में तो हमारा धागा अच्छी तरीके से सिलाई नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं जिस तरीके से हमने इसको निकाला था उस तरीके से ही इसको हम
फिर से वैसे ही लगा देंगे। तो ये देखिए हमारे लगाते समय ये घूम रहा है और ये हमारा जो पुर्जा है हमेशा घूमना ही चाहिए। तो अब यहाँ पे हम जो दूसरी पत्ती रखेंगे उसमें पहले थोड़ा सा तेल डाल देंगे, उसके बाद में हम उस पत्ती को फिर से फिट कर देंगे। और ये देखिए हमारी थर्ड पत्ती है, तो इसको भी हम इस तरीके से इसमें लगाकर जो हमारा बड़ा बोल्ट था तो उसको हम यहाँ पे लगा देंगे। तो ये देखिए हमारे जो अंदर की वो पुर्जा था वो भी हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया है। और साफ़ करने के बाद में जिस में के जहाँ के पेच थे हमने वहीं पे अच्छी तरीके से लगा दिए हैं। तो इसको हमने अब ये देखिए हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो अब हम आपको दिखाते हैं कि उसके जो नीचे का भाग है उसको भी हम आपको दिखाते हैं कि कितनी गंदगी भरी हुई है। ये देखिए यहाँ पे जो हमारे कुछ दांत यानी कि चाप टाइप की बनी हुई होती है, तो वहाँ पे कितनी गंदगी निकल रही है। ये देखिए कितने सारा कचरा भर चुका है इसमें, काफ़ी दिन से मशीन ना चलाने के कारण ये हमारी मशीन कितनी गंदी हो गई है। तो ये देखिए हम छोटे पेचकस की मदद से हम इसको साफ़ कर रहे हैं। ये देखिए कितना सा कचरा भर गया है। ये देखिए ये सब हमारे कपड़े का तागा का ही गंदगी है और थोड़ी सी धूल गर्दा बाहर की भी है। तो हम आपको सारे पुर्जों की सफाई नीचे वाले पार्ट की भी करके दिखाते हैं। यहाँ पे हम एक एक पार्ट को आज अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे जिससे हमारी मशीन साफ़ हो जाए और अच्छी तरीके से चले। तो अब हम यहाँ पे जितने होल बने हैं आपको दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें हम सबसे पहले तेल को डालेंगे और डालने के बाद में जितने भी फिर उसके बाद में जो भी जॉइंट हैं हम उसमें तेल डालेंगे। तो चलिए हम आपको इस तरीके से, और यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक एक बूंद ही सब में तेल डालना होगा और ज़्यादा नहीं डालना है हमें, क्योंकि अगर हम ज़्यादा डालेंगे तो फिर बाहर निकल जाएगा। तो हमें वेस्ट नहीं करना है तेल को, जितना हमारी मशीन में लगे हम उतना ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए हम सारे जितने भी जॉइंट हैं, जहाँ पे भी बोल्ट वगैरह लगे हुए हैं, पेच लगे हुए हैं, वहाँ पे हमें मशीन में तेल डालना है जिससे हमारी मशीन अच्छी तरीके से चलने लगे और जल्दी से हमारे जो पुर्जे हैं वो घिसे ना, तेल की वजह से घिसेंगे नहीं और हमारे ये जो जितने भी पुर्जे हैं अच्छी तरीके से सफाई हो जाएगी। तो हमारी अच्छी तरीके से चलेगी मशीन। तो हम उसी तरीके से हम जितनी मन चाहे सिलाई भी कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से थोड़ी उंगली की मदद से पकड़ के इस पुर्जे को मशीन में हम लगा देंगे। थोड़ा सा इसको हम घुमा लेंगे और घुमाने के बाद में ये चीज़ जो हमारी ऊपर थी ऊपर ही रहनी चाहिए। उसके बाद में हम जो इसके होल बने हुए हैं होल में ही बैठाकर तब हम इसको पेच लगाएंगे। और ध्यान दें कि इधर उधर नहीं होने चाहिए, वरना हमारी जो सुई है वो उसमें भी टूटने का डर रहेगा अगर अच्छी तरीके से नहीं बैठेगी ये पुर्जा। अगर आपका सारा काम इसी का होता है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे ये पुर्जा लगाकर टाइट कर दिया है आराम से। ज़्यादा भी मत टाइट कर देना, वरना आप दोबारा खोलने में आपको परेशानी होगी। तो ये देखिए हमारी मशीन जो है नीचे का भाग जितना भी था वो साफ़ हो चुका है। तो अब हम आपको ये वाला भी पार्ट खोल कर दिखाते हैं। पेचकस की मदद से ही खुलेगा ये। उसके बाद में दोनों बोल्ट को खोल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे भी कितनी गंदगी जम गई है। हम लोग सोचते हैं यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, तो ये देखिए आपको दिख रहा है ना कितनी गंदगी है यहाँ पे। तो हम इसको भी अब साफ़ करेंगे। तो ये देखिए कितना कचरा जमा हुआ है। तो हम यहाँ पे कुछ छोटे पेचकस की मदद से ही ये सारा कचरा हम निकाल देंगे बाहर, और फिर उसके बाद में हम कपड़े की मदद से इसको पोंछ देंगे। और पोंछने के बाद में हम यहाँ पे थोड़ा सा तेल डालेंगे। ये देखिए हमें कुछ 2 पेस्ट टाइप के दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम तेल डालकर अच्छी तरीके से फिर से हम उसको थोड़ा सा मशीन को चलाएंगे जो सुई हमारी अच्छी तरीके से चल जाए। तो अब हम इसको जिस तरीके से हमने इसको प्लेट को निकाला था उस तरीके से ही हम प्लेट को रखकर और दोनों पेच लगाकर आराम से इसको हम टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद में हम आपको दिखाते हैं कि हमारी मशीन की सफाई हो चुकी है कितनी अच्छी तरीके से। और आप सुई भी बदलना चाहें तो सुई भी बदल सकते हैं। तो ये देखिए
अब हमारी मशीन अच्छी तरीके से साफ़ हो चुकी। जो ऊपर के भी थोड़े से होल देखिए दोस्तों, हमारे जो ऊपर के भी होल थे उसमें भी हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। उसके बाद में अगर आपको और भी कुछ मशीन के बारे में हमसे पूछना है तो हमारे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। बने रहिए हमारी अगली वीडियो तक, जल्दी ही लाएंगे हम।